हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग में होने वाला 2 प्रॉब्लम के बारे में बताऊंगी और उससे कैसे सॉल्व किया जाएगा उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। बहुत सारे लोगों का ये प्रॉब्लम आता है कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग में टाइम में जब वो गेम खेलते हैं तो उनका सिस्टम साउंड और बाहर का साउंड भी गेम में रिकॉर्ड हो जाता है और उसका गेम पूरा बेकार हो जाता है। और वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग की सेटिंग पे जाइए और सेटिंग पे आने के बाद कुछ इस तरीके से बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर शो हो रहा है। पहले साउंड के बारे में आपको बता देती हूँ। अब आप यहाँ पर देख सकते हो साउंड का ऑप्शन यहाँ पर एक शो हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो, उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे 3 ऑप्शन आपको आएगा। यहाँ से अगर आपका माइक्रो में रहता है तो आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग में बाहर का भी साउंड आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग में रिकॉर्ड होगा। यहाँ पर 3 ऑप्शन से आपको यहाँ पर सिस्टम साउंड पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे सेव करके रखोगे तो आपका बाहर का साउंड गेम में रिकॉर्ड नहीं होगा और आपका वीडियो अच्छे तरीके से बन पाएगा।